की इस वीडियो में मैं एक अनबॉक्सिंग वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें कि मैं एक अनबॉक्सिंग करूँगा वायरलेस कीबोर्ड। दोस्तों, अगर आप भी ज़्यादा टाइपिंग करते हैं या फिर आपको स्मूथली टाइप करना है, आपका पीसी है या फिर आप स्मार्टफोन में टाइप करना चाहते हैं और आपको एक वायरलेस कीबोर्ड परचेस करना है, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा अच्छा वायरलेस कीबोर्ड दिखाने वाला हूँ और अनबॉक्सिंग भी करने वाले हैं इस कीबोर्ड की। तो चलिए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये है इस वायरलेस कीबोर्ड का बॉक्स। इसको परचेस करके मुझे तकरीबन 1 साल हो चुका है, इसलिए ये थोड़ा पुराना हो चुका है। तो इसमें वायरलेस कीबोर्ड रखा हुआ है और पीछे की तरफ ये कुछ मॉडल नंबर और यहाँ पे टैबलेट, आईपैड और कंप्यूटर का फ़ोटो था। ये अब मैं करता हूँ इसको अनबॉक्स। और तो कुछ इस प्रकार का दिखता है दोस्तों। काफ़ी अच्छा दिखने में लगता है ये और काफ़ी अट्रैक्टिव भी दिखता है। इसका जो कलर है वो सिल्वर है और बटन्स है वो वाइट कलर के हैं। यहाँ पर आपको एक बैटरी का लाइट देखने को मिल जाता है ब्लू कलर में। और पीछे की तरफ देखें तो यहाँ पर आपको 4 सॉफ्ट ग्रिप्स मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पर आपको 2 बटन्स दिखेंगे, एक है ऑन ऑफ का और एक है कनेक्ट का। और जैसे हम इस को खोलते हैं, यहाँ पर हमें 2 सेल डालने पड़ते हैं। अगर आपका माउस का इनपुट यूएसबी है तो यहाँ पर आप डाल सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो अब फटाफट से इसको कनेक्ट करते हैं स्मार्टफोन से। दोस्तों, इसको कुछ कुछ स्मार्टफोन में ये कनेक्ट डायरेक्ट नहीं होता है, इसके लिए मैंने स्पेशल वीडियो बना के रखा है। तो प्लीज़ आई बटन में या फिर लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसको पहले परफेक्ट आप देख लेना इस वीडियो को देखने के बाद, अगर आप इस कीबोर्ड को परचेज करने वाले हैं तो दोस्तों, अब मैं इसको कनेक्ट करने वाला हूं। तो कनेक्ट हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं ब्लूटूथ कनेक्ट हो चुका है। और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ प्रेस करके। जैसा कि आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है दोस्तों। और अब मैं कुछ आपको प्रेस प्रेस करके दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और कुछ सैम्पल टाइपिंग भी करके दिखाऊंगा दोस्तों। अगर आप पीसी में या फिर स्मार्टफोन में इसे यूज़ करने के लिए परचेस कर रहे हैं तो काफ़ी अच्छा है। मेरा पर्सनल ओपिनियन आपको बताऊँ तो मैं आपको बताओ तो बहुत ही सॉफ्ट कीपैड्स है इसके, और आप गेमिंग के लिए भी इसे परचेस कर सकते हैं। सो गाइस, ये कीबोर्ड बेसिकली बहुत ही अच्छा है। अमेजोन फ्लिपकार्ट पे आपको 1000 रुपीज़ के आसपास मिल जाएगा और इस कीबोर्ड को आप परचेस कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों, ये जो कीबोर्ड है इसको कनेक्ट करने में कुछ कुछ स्मार्टफोन में ये कनेक्ट डायरेक्टली नहीं होता, इसके लिए ऊपर मैंने एक परफेक्ट वीडियो बनाया हुआ है, तो आई बटन में या फिर लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो गाइस, ये कीबोर्ड अगर आप गेमिंग करते हो या फिर आपका पीसी है या फिर आप स्मार्टफोन में स्मूथली टाइप करना चाहते हो तो इस कीबोर्ड को आप परचेज कर सकते हो। इसे मैं लगभग 2 महीने से यूज़ कर रहा हूँ, काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। इसको अगर आपको परचेस करना है तो कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। टिल देन, बाय गाइस।